क्या तुमने कभी सोचा कि हमें हिचकी क्यों आती है? बचपन से सुना है कि कोई याद करता होगा, लेकिन साइंस कुछ और ही कहती है। हमारे लंग्स के नीचे होती है एक मसल डायफ्राम। ये हेल्प करती है लंग्स को हवा से भरने में। लेकिन जब हम जल्दी जल्दी या ज्यादा खा लेते हैं तो पेट फूल जाता है। फिर क्या, वो फूला हुआ पेट डायफ्राम को प्रेस करता है और डायफ्राम इरिटेट हो जाता है और उसी इरिटेशन की वजह से हमें हिचकी आती है। तो अगली बार जब ये हिचकी आए तो समझ जाओ, या तो तुमने ज्यादा खा लिया है या फिर तुम्हारा पेट बोल रहा है बस भाई और नहीं।